मातृभूमि न्यूज मातृभूमि की आवाज मातृभूमि के लिए केशोद ब्रह्म कुमारी दिव्य स्थान खाते शिवानी दिद नगमन थे हता, दिवस भर विविध आध्यात्मिक कार्यक्रम योजा વક્તા શિવાની દીદીએ લોકોમાં વધતા જતા ડિપ્રેશનને ધ્યાને રાખીને ફરી પરિવારમાં મધુરતા લાવવા ઘરમાં સાત્વિક ભોજન, ક્રોધ છોડી શાંત રહેવું, પરિવારનો સંબંધ બગાડવા પાછળ સામેવાળો જવાબદાર છે તેવું છોડી દઈને સ્વયં સાચા રસ્તે ચાલવા શક્તિઓ મેળવવા રાજયોગ જરૂરી ગણાવી. પરિવારનો શક્તિસ્તંભ પરિવારને તૂટતો બચાવવા ભાવ પ્રગટ કર્યો. વધુમાં મોબાઈલ ફોન અને ટેલિવિઝન થી શું મળે છે તેમાં વધારે સમય વિતાવા કરતા પરિવાર વધુ મજબૂત બને અને તેમાં ધ્યાન કેન્દ્રિત કરવા જણાવ્યું આ પ્રસંગે મોટિવેશનલ સ્પીકર જીતેન્દ્ર અડિયા કેશોદરા સભ્ય દેવાભાઈ માલમ માંગરોડરા સભ્ય ભગવાનભાઈ કરઘટિયા જિલ્લા એસપી હર્ષદ મહેતા ડીવાયએસપી બીસી ઠક્કર સહિત જિલ્લા તાલુકાના પ્રતિષ્ઠિત આગેવાનોને ગામડે ગામડેથી બ્રહ્મકુમારી ભાઈઓ બહેનો હાજર રહ્યા હતા કાર્યક્રમનું સંચાલન અમદાવાદથી પધારેલ બ્રહ્મકુમારી ઈશિતાબેન દ્વારા કરવામાં આવ્યું હતું शांति, शांति। ओम, शांती। ओम शांती। आज ईश्वरीय विश्वविद्यालय केशोर ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर यह कार्यक्रम आयोजन किया कि रिश्तों में हम कैसे वापस वो जो शक्ति है उसको वापस कैसे लाए रिश्तों में मधुरता कैसे लाए तो ज़्यादातर रिश्तों में हम दूसरे की तरफ देखते हैं और कहते हैं दूसरा जिम्मेवार है रिश्ते के लिए लेकिन राजयोग हमें सिखाता है कि हमारे मन की स्थिति हमारी अपनी है परिस्थिति चाहे कैसी भी हो सामने वाले का व्यक्ति का व्यवहार कैसा हो लेकिन मेरे मन की स्थिति मेरी है और मेरे मन की स्थिति का ध्यान रखते हुए जब मैं रिश्तों में मांगने वाले की बजाय चाहने वाले की बजाय देने वाली आत्मा बन जाती हो, तो मैं घर का शक्ति स्तंभ बन जाती हूँ तो फिर क्रोध की जगह शांत रहना क्षमा न करने की बजाय आसानी से दुआएं देकर एक सेकंड में बात को ख़त्म करना ये बहुत आसान होने लगता है बस इसके लिए चाहिए थोड़ा सा राजयोग का अभ्यास रोज घर में सात्विक भोजन भोजन बनाते समय परमात्मा की याद की शक्तियाँ रहें और फ़ोन और टीवी का हम ध्यान रखें कि हम क्या ले रहे हैं उसमें से क्या कंज्यूम कर रहे हैं और कितने घंटों हम उसके साथ रहते हैं और हर एक थोड़ी देर के लिए अपने जीवन के अंदर राजयोग सीख कर राजयोग का अभ्यास करता रहे तो परिवार वही है लेकिन परिवार को संभालने की शक्ति आ जाएगी जिसकी हर एक को आज जरूरत है आज के समय में डिप्रेशन बढ़ रहा है एडिक्शन बढ़ रही है हमारी जिम्मेवारी है हम सिर्फ परिवार को और बच्चों को वो चीजें नहीं दें जो पैसों से खरीदी जा सकती है वो तो हम देते ही हैं। लेकिन साथ साथ सही रास्ते पर चलने की शक्ति देना मन की स्थिति को मजबूत बनाना वो शक्ति भी परिवार को देनी है तो उसके लिए हम राजयोग सीखते हैं रिपोर्टर चेतन परवार ખૂબ જ ટૂંકા સમયમાં માતૃભૂમિ ન્યૂઝ ઓટીટી પ્લેટફોર્મ અને મેગાસિટીમાં કેબલ નેટવર્ક સાથે જોડાઈ જશે તો જોતા રહો માતૃભૂમિ ન્યૂઝ